हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इज वेल्थ पर। दोस्तों, जब भी हम सो रहे होते हैं तो हमारे आसपास काफ़ी शांति होती है, लेकिन कई बार ऐसा नहीं हो पाता है। जब हम सोते हैं तो हमारे आसपास शांति नहीं होती है, बल्कि बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो जाता है और वो शोर शराबा हमारे ही द्वारा क्रिएट किया होता है, यानी कि हमारे खर्राटों की प्रॉब्लम। अगर हमें खर्राटे आते हैं नींद के समय तो ना ही हम खुद सही तरीके से सो पाते हैं और ना ही दूसरों को सही तरीके से सोने देते हैं। इसीलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो आपकी मदद कर सकते हैं खर्राटों से अपने आप को निजात दिलाने के लिए। सबसे पहला नुस्खा है हल्दी। रोजाना अगर सोने से पहले आप हल्दी और दूध का सेवन करते हैं तो ये आपको सांस लेने में काफी हेल्प करता है, शरीर को गर्माहट देता है और अगर आपको बहुत ज्यादा खर्राटे आते हैं तो उन्हें भी रोकने में आपकी मदद करता है। इसी के साथ साथ दूसरी सबसे बेहतर चीज है इलायची। जब भी हमारे मुंह से दुर्गंध आती है यानी कि स्मेल आती है, तब आप इलायची का सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से ये आपके सांस की प्रॉब्लम को तो ठीक करती ही है, बल्कि आपके खर्राटों की समस्या को भी काफी हद तक दूर कर सकती है। ऑलिव ऑयल का सेवन भी आप कर सकते हैं अपने खर्राटों को दूर करने के लिए। ऑलिव ऑयल का सेवन अपने खाने के अंदर करिए, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसीलिए ये आपको और ज्यादा हेल्दी बनाने में आपकी मदद कर सकती है। सो दोस्तों, ये है कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो आपके खर्राटे लेने की आदत को दूर कर सकते हैं। मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाजत लेती हूँ।